वेलकम बैक टू माय चैनल जेके लेवोरियस। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि क्रिकेट वीडियो में कैसे बैट साउंड इफेक्ट लगाया जाता है। तो अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें कि कोई भी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले आप काइन मास्टर या कोई भी ऐप्स यूज करते हैं वीडियो एडिटिंग करने के लिए, तो सबसे पहले उसको ओपन कर दें। तो मैं VHDC वीडियो एडिटर यूज करता हूं, तो सबसे पहले इसको ओपन कर दे रहा हूं। और देखिए यहाँ पे क्रिकेट वीडियो लिया हूं रोहित शर्मा का। देखिए इसमें मुझे साउंड इफेक्ट लगाना है, क्रिकेट बैट साउंड इफेक्ट लगाना है इसमें। तो सबसे पहले मैं जो ये वीडियो है इसको सिलेक्ट कर ले रहा हूँ और यहाँ से देखिए लिखा हुआ है ऑडियो ट्रैक, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसका पूरा आवाज़ ख़त्म कर देना है। डोंट यूज ऑडियो पे क्लिक कर देना है, तो इसका आवाज़, इसका जो वॉइस है वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। देखिए अब चला रहा हूँ वीडियो तो आवाज़ नहीं आएगा इसमें। देखिए हो गया। और इसके बाद मुझे जाना है अपना फाइल में। मैं फाइल में अपना साउंड बैट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके रखा हूँ, तो वहाँ पे जा रहा हूँ। और देखिए मेरे पास यहाँ पर बैट साउंड इफेक्ट है, इसको मैं लेके और देखिए इसको मैं जहाँ छक्का लगाएगा रोहित तो वहीं पे मैं इसको लगा दे रहा हूँ। देखिए वीडियो चला रहा हूँ। देखिए इसको लगाना है मुझे। देखिए इसको मैं सेट कर दिया और देखिए अब मैं वीडियो इसको चला रहा हूँ। देखिए अब लग रहा है कि ये रियल बैट साउंड है। देखिए ऐसे ही आप भी अपने वीडियो क्रिकेट वीडियो में बैट साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। बैट साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए और भी अगर आगे भी आप लगाना चाहते हैं तो देखिए मैं और लगा दे रहा हूँ यहाँ पे। देखिए यहाँ भी मैं लगाना चाहता हूँ तो यहाँ भी मैं लगा सकता हूँ। फिर से जाऊँगा अपने फाइल में और यहाँ से मैं बैट साउंड इफेक्ट ले लूँगा और देखिए इसको मैं जहाँ बैट यूज हो रहा है वहाँ मैं बैट साउंड इफेक्ट लगा दे रहा हूँ। देखिए मैं चला रहा हूँ इसको। देखिए लग रहा है कि ये रियल बैट साउंड है। देखिए तो देखिए ऐसे ही किसी भी क्रिकेट वीडियो में बैट साउंड इफेक्ट लगाया जाता है। तो अगर आप भी अपने वीडियो में बैट साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो ऐसे ही आप अपने क्रिकेट वीडियो में बैट साउंड इफेक्ट लगा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।